Hi guys, welcome to a mini cooking vlog with me wherein I'm making chicken roti today. So the sole point of making these vlogs is मुझे लगा कि मेरी लाइफ काफ़ी मोनोटोनस हो गई है पिछले कुछ सालों में, जहाँ पर मैं सिर्फ ऑफिस जा रही हूँ, घर आ रही हूँ, ऑफिस जा रही हूँ, घर आ रही हूँ। सोशल लाइफ मेरी कुछ बची नहीं है। फ्रेंड्स मेरे गिने चुने 2-3 होंगे और उनसे भी मैं साल में एक आध बार मिल लेती हूँ। तो मुझे लगा मुझे अपनी लाइफ के साथ कुछ करना चाहिए। अब कुछ करने के लिए टैलेंट होना चाहिए इंसान में। मुझे लगता नहीं है कि भगवान ने मुझे बहुत सारे टैलेंट्स दिए हैं, बट स्टिल जो भी थोड़ा बहुत कुछ इधर से कुकिंग, पेंटिंग, रीडिंग, जो भी थोड़ी बहुत चीज़ें मुझे आती है, आई थॉट व्हाई नॉट टू पोस्ट देम सो दैट इन फ्यूचर अगर 30-35 साल में मैं पीछे मुड़ के देखूँ, सो आई डोंट हैव एनी रिग्रेट्स बट रेदर आई विल हैव दिस थिंग वेर इन आई विल बी हैप्पी with what I did with my life. So any which ways, this is a day of a weekend जहाँ पर my friend came to visit me and we made chicken roti. Well, let's say I made chicken roti and she's the one who enjoyed it. So I hope you like the vlog. Thank you so much for watching.